वालेकुम। ये निसान पेट्रोल गाड़ी है। इसका पीछे का सील लीक है, एक सलाई सील। अब इसका सील ऐसे बदल देंगे फिर लीक हो जाएगा। इसको ये हर हाथ की मशीन में भेजना पड़ेगा, मकरता वाली पर। इस पे वेल्डिंग करके इसको रगड़ के काट देगा एकदम बराबर, तो सही रहेगा। अभी मैं इसको भेज दिया, बन के आ गया है, काटेगा नहीं है दोबारा है।